काला खाल गुल्ली है ये भाई, गुल देखो इसके। और ये मादी है गुलदार, ठीक है। मादी कलियारी नहीं है, नर एक साइड पे से कलियार है। एक साइड पे क्लियर है नर, लाल और पीले गोल हैं इसके। ये मादी के भी गोल हैं, ठीक है ना। मादी क्लियर ही नहीं है बार। जर शिराजी मादी है, गंडेदार। बगाड़ प्रमोद वाला जोड़ा था ये। सब्सक्राइब करें दी नेशनल चैनल को और साथ ही बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी वीडियोस मिले आपको सबसे पहले। शराजी गुल्ली गंडेदार है ये। ये हमेरे खाल है भाई, मादी चप खाल है, चप खाल की कलियारी है। यह है खाल कलियारा। जोड़ा भाजन लगा लगा। मादी चाप खाल है, नार सब यानी हमीरा खाल। ये लाल चप्पो का जोड़ा है।
जोगी गंडेदार जब बना है जोगी। ये लड़ने वाले कबूतर हैं जिनकी वीडियो बना रहे हैं ना, ये लड़ने वाले कबूतर हैं। भाई काला पिशोरी कल्याण ये मादी गुलदार है, ये जोड़ा पिशोरी पे गुल्ली है। जोड़ा वजन ये कचपरों का काला शराजी गंडेदार है ये, ठीक है, काला शराजी गंडेदार है ये, और ये भी कचपर है, गंडेदार है, ये नर है। गंडेदार कचपर है ये भी। करबलाई का जोड़ा भाईजान। काला शराजी बगैर कमोद वाला जोड़ा। लियारा खाल जोड़ा था।
नर कलियारा भाजन एक साइड पे से। गुल्ली है ये गुलदार यूं सीधा रखे करते हैं। ये नर गुल्ली है, मादी साथी है। कासमी खाल नर गुलदार और असरेली खाल जोड़ा नर। ये दोनों ये नर है। मारियम ना कर। ये दोनों गुल्ली हैं भाई, दोनों नर हैं। ये है दोनों नर। सब शराजी लाल रंग। ये दोनों नर हैं, दोनों नर। ये हैं दोनों नर सब शराजी। ये एक तो गुलदार है, गुल निकाल रहा है। ठीक है ना, इसमें दो जोड़े हैं, एक इसमें नर फालतू है, गंडेदार हैं सारे सारे। लाल जोड़ा एक बंदा ने सारे मांग रहे हैं। एक मिनट।
सुना ये जोड़ा भाजन पीली खाल, पीले गुलों में मादी कलियारी खाल, फुल कलियारी। चप खाल कलियारा फुलदार। ये हमारा जोड़ा दुलदार है वजन। ये जोड़ा हमने बेचना नहीं है, ठीक है ना। ये जोड़ा बिकाऊ नहीं है हमारा। ये 20,000 का, जो कोई लेगा तो 20,000 से कम नहीं मिलेगा बस। बाकी रेट दूसरे जोड़ों के आप पूछ सकते हो। ये जोड़ा ये अगर लेगा तो कोई 20,000 से कम नहीं देंगे। काले मुखी में जोड़ा भाई। बात तीरी है भाई, इनारे एक अली सफेद है।